हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका फार्मेसी ट्यूटोरियल के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग बात करेंगे जेडेक्स एसएफ सायरप के बारे में, जो कि वोकाहार्ट लिमिटेड मैन्युफैक्चर करती है। और ये जो सायरप है ये सूखी खांसी के इलाज के लिए बहुत बढ़िया सायरप है। ये जो सायरप है ये जो कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन कंटेन करता है, ठीक है। क्लोरफिनामिल मेलिएट भी कंटेन करता है और डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन दोनों ये कंटेन करता है। ये सायरप कैसे रिलीज करता है, मतलब ये क्या कैसे काम करता है। ये जो ब्रेन के अंदर हमारा जो कफ सेंटर है ये उस पर अटैक करता है, जिससे कि हमारे जो एलर्जिक सिम्टम्स है वो ठीक हो जाते हैं, जैसे कि नाक बहना, आंखों में पानी आना, स्नीजिंग, थ्रोट इरिटेशन, ये सब चीज़ें सही करता है। अब जो जेडेक्स एसएफ कफ सायरप है ये खाने के साथ भी ले सकते हैं और खाने के बाद भी ले सकते हैं। इसके ड्यूरेशन किसके एडवाइस के बिना नहीं लेना है आपको, डॉक्टर के एडवाइस के बिना इस ड्यूरेशन को नहीं लेना है। इसके डोज की कंडीशन किस पर डिपेंड करती है, इसके डोज की कंडीशन डिपेंड करती है पेशेंट की कंडीशन पे, ठीक है, जो कि डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, ठीक है। अब बेनिफिट्स देख लेते हैं जेडेक्स सायरप के। तो ये जो बेनिफिट्स है जेडेक्स सायरप के, ये ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के लिए यूज में आते हैं, ठीक है। अब ये कोल्ड, फ्लू, एलर्जीज और थ्रॉट इरिटेशन की यूज में आती है जेडेक्स सायरप, ठीक है। जेडेक्स एसएफ कफ सायरप जो है ये कफ को सप्रेस कर देता है, मतलब खांसी को दबा देता है, खांसी कम कर देता है, जिससे कि एलर्जिक सिम्टम्स को भी रिलीव मिलता है, जैसे कि वाटरी आई, स्नीजिंग, रनिंग नोज, थ्रोट इरिटेशन, थ्रोट इन्फेक्शन, ये सबको भी कम कर देता है, ठीक है। दिस मेडिसिन इज सेफ एंड इफेक्टिव। ये मेडिसिन सेफ है और इफेक्टिव है, ठीक है। अब जेडेक्स एसएफ कफ सायरप यूजली स्टार्ट विद इन वर्क विद फ्यू मिनट्स एंड और सेवरल आवर्स। अब इसका जो कफ सायरप है ये एकदम से असर नहीं दिखाता, ये आपको दवाई लेने के कुछ मिनट या कुछ घंटों बाद आपको असर दिखाएगा, ठीक है। अब इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो जेडेक्स एसएफ सायरप के साइड इफेक्ट जो है ये स्टोमक अपसेट भी कॉज कर सकता है और स्लीपीनेस भी कॉज कर सकता है, मतलब नींद भी आ सकती है। अब फ्रेंड्स अल्टरनेट ब्रांड्स के बारे में बात करें, तो अल्टरनेट ब्रांड्स के बारे में बात करने से पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आपको अल्टरनेट ब्रांड को प्रीफर नहीं करना है। पहले डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन लें, उसके बाद ही अल्टरनेट ब्रांड को प्रीफर करें। तो पहला इसका अल्टरनेट ब्रांड है कफ स्टॉप सीडीएक्स सायरप, दूसरा इसका अल्टरनेट ब्रांड है सॉल्विन कफ सायरप, तीसरा इसका अल्टरनेट ब्रांड है क्लेंटस डी सायरप और चौथा इसका अल्टरनेट ब्रांड है एल्डे कफ डी सायरप। तो फ्रेंड्स, यदि अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।